तो भैया आज हमारे पास सुबह सुबह ये फ़ोन आया था, कस्टमर के हाथ से गिर गया था ये फ़ोन और उसके बाद ऑन ही नहीं हुआ। और जब हमने फ़ोन खोला तो देखा कि बैटरी का पत्ता हो उतरा हुआ है। तो बस ये बताओ इतने से काम के कितने पैसे लेने चाहिए मुझे। सुबह सुबह बोनी का टाइम था तो जल्दी कमेंट में बता दो।